रोज की तरह आज के ब्लॉग में आप सभी साथियों का एक बार फिर से स्वागत है। तो अभी आप देख सकते हैं हम ट्रेन का सफ़र कर रहे हैं। अभी आप देख सकते हैं हम स्लीपर में हैं, ऊपर हमारा सीट था तो बैठे हुए थे यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं कितना भीड़ स्लीपर ऊपर में देख रहे हैं। वहाँ पर लोग सब खड़े हैं, काफ़ी भीड़ है इस ट्रेन में। उधर दो लोग झगड़ा भी कर रहे हैं आपस में। ट्रेन का सफ़र अब बहुत दिनों के बाद इसमें कर रहे हैं, तो गाड़ी से ही सफ़र का आना जाता रहता है पटना से। लेकिन आज हम ट्रेन का सफ़र किए, बहुत अच्छा लगा ट्रेन में। इस तरीके से बालासोर में ट्रेन घटनाग्रस्त भी हुआ, उस पर काफ़ी चिंतित थे हम लोग, लेकिन क्या करें, फिर भी ट्रेन का सफ़र करना पड़ता है। और आप देख सकते हैं कितना फीसद है सामान हुआ। सरकार बुलेट ट्रेन की बात करती है, लेकिन इसी ट्रेन को थोड़ा देख लीजिए, इस तरीके के हालात जब इसी ट्रेन में रहेंगे तो बुलेट ट्रेन की क्या हम लोग कर बात रहे हैं भाई। सरकार से मेरी गुजारिश है इसी ट्रेन का हालात अच्छा कर दे, ताकि इतना फीसद न रहे। इस तरीके से लोग इतना फीसद भीड़ में जाते हैं, आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त लड़ाई